टाइट हो चुकी है, बिल्कुल A1 हो गई है। को जो है ना थोड़ा सा ठोक लेना अंदर की साइड, क्योंकि रहमान रहीम। तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं आबिर टीवी 0786। उम्मीद करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। और तमाम दोस्तों को दिल की गहराई से ईद मुबारक। तो एक भाई नई वीडियो के साथ तमाम दोस्तों की खिदमत में मैं हाजिर हुआ हूँ। देखिए हमारा टॉपिक है, इंजन के अंदर एक खतरनाक सी आवाज़ आ रही है। वो आवाज़ हमने किस तरीके से ख़त्म करनी है, बगैर इंजन खोले हमने आवाज़ ख़त्म करनी है। तो इसके गाड़ी के ओनर ने किसी मैकेनिक को भी गाड़ी दिखाई है, उसने यही कहा था भाई इंजन पूरी गाड़ी की आपकी खुलेगी, इंजन खुलने के बाद ही आवाज़ ख़त्म होगी। तो इस पर तकरीबन 7,000 रुपये खर्चा आएगा। तो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी आई है, हमारे ये दोस्त है यासिर भाई है, उनकी गाड़ी है। तो आज हम इसको बगैर किसी पैसे के आवाज़ को किसी बगैर पैसे के बगैर पैसे की आवाज़ हम ख़त्म करेंगे। और किस तरीके से ख़त्म करेंगे, और कोई हम इस पर पैसे खर्च नहीं करेंगे। तो बगैर पैसे की हमने आवाज़ ख़त्म करनी है, और किस तरीके से ख़त्म करनी है, क्या तरीक़ेकार है, तो इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर मैं मुकम्मल तफसील समझाऊंगा। वीडियो आपने शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखनी है। और अब हमारे चैनल पे आप नए हैं, सब्सक्राइबर कर देना, लाइक करना, वीडियो शेयर लाजमी करना, कमेंट में इज़हार करना। तो चलते हैं अपने काम की तरफ। सबसे पहले हम आपको स्टार्ट करके चेक करें। स्टार्ट कर लिए, पहले आवाज़ आप सुन सकते हैं। ये देखें एक खतरनाक आवाज़ इंजन में से आ रही है। तो ये आवाज़ हमने कैसे ख़त्म करनी है इंशाल्लाह मुकम्मल मैं आपको तफसील समझाऊंगा। पहले हमने इसका गेयर लीवर खोल लेना है। और हालांकि इस आवाज़ के लिए किसी मैकेनिक में मैं आपको फिर दोबारा बता देता हूँ, कहा गया है तो भाई पूरा इंजन खुलेगा, इसकी आवाज़ ख़त्म होगी, तब जाके इसके कनेक्टर राड में आवाज़ है। 7,000 रुपये इंजन पे खर्चा आएगा। और हमने बगैर किसी पैसे के खर्च करने के हमने आवाज़ ख़त्म करनी है। कैसे ख़त्म करेंगे इंशाल्लाह हम आपको इस वीडियो के अंदर मुकम्मल तफसील दे रहे हैं। खुदा के रिंग पाने की मदद से ना मैगल का नट खोल लेना। और जब बंदा बगैर इंजन खोले आवाज़ ख़त्म करे, इंजन को सुन करे और किसी बगैर खर्चे के, तब मज़ा आता है कारीगरी का भी और काम करने का भी। तो मैगल हमने इस तरीके से निकाल लिया। हमने मेरे भाई कॉइल प्लेट के स्क्रू खोलने हैं, थोड़े हैमर की मदद लेके इस तरीके से, चारमू के पेचकस की मदद से। तो इंशाल्लाह मैं आपको बगैर इंजन खोले और बगैर किसी खर्च किए हुए आवाज़ ख़त्म करके दिखाऊंगा। इसको प्लेट को हमने निकाल लेना इस तरीके से, प्लेट को बाहर निकाल लेना एक उंगली पेचकस की मदद से। उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। अब 1,000 रुपये खर्चा आएगा। तो हम इसके अंदर क्या खर्चा करेंगे, किस तरीके से करेंगे, ये आपने देखने की चीज़ है। आप देखें पहले तो ये टाइमिंग चेन का हाल देखें, ठीक है, इतनी मतलब ढीली है। और आपको स्टार्ट करके मैंने चेक करवाया कितना शोर था इसके अंदर। तो अभी हमने आवाज़ ख़त्म करनी है इसकी। उसके बाद हमने टाइमिंग चेन का ऐसे नीचे वाला जो है ना पुश रॉड का स्प्रिंग हमने खोलना है, ठीक है, इस तरीके से। और इस पुश रॉड को हमने बाहर लेके आना है, प्लास हुआ है, पहले हमने इसको बाहर निकाल लेना है, ठीक है मेरे भाई। अब देखें मसला क्या है, अब मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए कैमरा मैन आपको जूम करके दिखाएगा। इस वक्त आप रबड़ की पोजीशन देख ले, इस वक्त बिल्कुल रबड़ खत्म हो चुका है। तो अब मैकेनिक कह रहे हैं तो 7,000 रुपये खर्चा आएगा इसके ऊपर। अब ये 80 रुपये के रबड़ है, कहाँ 7,000 कहाँ 80 रुपये के अंदर हमने आवाज़ ख़त्म करनी है इसकी। अब किस तरीके से आवाज़ ख़त्म होगी आप देख ले, आपके सामने ही होगा। बिल्कुल मैं आपको आवाज़ ख़त्म करके सुन करके दिखाऊंगा इसकी। अब ये रबड़ देख ले, अब दोनों चीज़ें आप देख ले। देखिए ये वीडियो अगर हम बनाते हैं आप लोगों के लिए, आप लोगों के फ़ायदे के लिए बनाते हैं। जहाँ आपको 7,000 रुपये खर्चा बताया जाता है, वहाँ पे आपका ये वीडियो देखने के बाद 80 रुपये में 100 रुपये में काम हो जाएगा। तो खर्चा बचाएं, तजुर्बा हासिल करें। तो ये हमने रबड़ लगा लिया इसके अंदर इस तरीके से, ठीक है मेरे भाई। तो वैसे ही हमने दोबारा फिट करना है, कोई बड़ा काम नहीं होता है आवाज़ ख़त्म करना या कोई खोलना फिट करना, कोई इतनी बड़ी कारीगरी की ज़रूरत नहीं है। आप बिल्कुल इजीली इसको खोल सकते हैं। तो मेरे भाई उसके बाद रबड़ लगाने के बाद उससे हमने पुश रॉड डालनी है इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद हमने ऐसे स्प्रिंग लगाना है इसका। तो स्प्रिंग लगाने के बाद इंशाल्लाह हम फिट कर रहे हैं, फिर आवाज़ भी चेक करेंगे। तो ये हमने इसका पुश रॉड भी लगा लिया, मतलब जिसे हम ऑटोमेकर कहते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं, ये देखें टाइमिंग चेन बिल्कुल टाइट हो चुकी है, बिल्कुल A1 हो गई है। को जो है ना थोड़ा सा ठोक लेना अंदर की साइड, क्योंकि थोड़ा सा टेढ़ी लग रही थी। तो उसके बाद हमने थोड़ा सा इसको सफाई कर ले। सिर्फ हमने इसके अंदर 80 रुपये खर्चा किया। 80 रुपये भी जब हम 2 रबड़े डालते तो 80 रुपये खर्चा होता। तो ये टोटल हमने एक ही रबड़ डाली है, एक स्प्रिंग डाला है, मतलब 50 रुपये। तो अल्हम्दुलिल्लाह 50 रुपये के अंदर देखते हैं अभी रिजल्ट क्या देती है हमारे वो गाड़ी। हमने प्लेट फिट करनी है इसकी, जैसे हमने प्लेट खोली थी वैसे ही हमने प्लेट फिट करनी है।
लगा लेना। प्लेट को जो है ना आपने ठोक के नहीं बिठाना है, आपने स्क्रू टाइट करके बिठाएंगे तो जिससे प्लेट जो है ना बड़ी इजीली बैठ जाएगी और आउट नहीं बैठेगी। लगा देना है इसका। तो मेरा वही गाड़ी है जिसकी पहले कुतर मशीन की तरह इंजन में आवाज आ रही थी। तो अब आवाज चेक कर लें। देखिए बिल्कुल सुन हो चुकी है ना गाड़ी, बिल्कुल सुन हो गई। अभी आप सोचें 7,000 रुपए खर्चा या 50 रुपए के खर्चे के अंदर बेहतर हो गई गाड़ी। तो जाहिर बात है 7,000 रुपए के खर्चे के अंदर पूरा इंजन खुलता तो तमाम चीजें वैसे भी इसकी नहीं डल जाती हैं, तो आवाज तो वैसे इंजन का खत्म होना ही था। तो हमने बगैर इंजन खोले आपको आवाज खत्म करके दिखाया। जो तरीकेकार था इंशाल्लाह मैंने आपको मुकम्मल तरीका भी बताया। इंजन भी बिल्कुल खामोश हो गया। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो हमारी आपको अच्छी लगी होगी। आप हमारे चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइबर कर देना, लाइक करना, वीडियो शेयर लाजमी करना और कमेंट में अपना इज़हार करना। तो हमने आवाज किस तरीके से खत्म की, सही की या नहीं की, आपने कमेंट के अंदर बताना है। जज़ाकल्लाह, अल्लाह पाक जज़ाए खैर दे।